तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। हमारे पास आज आया हीरो का, जो आप देख पा रहे हो, HF डिलक्स। तो इसके आज बदलने वाले हम क्लच प्लेट, जो कि आप देख पा रहे हो। पावर स्टार जो कि BS6 बाइक है, FI वेरिएंट आप देख पा रहे हो। तो इसका मैंने इसका अभी ऑयल निकाल लिया है। ऑयल की कंडीशन बहुत बेकार है। तो सबसे पहले आप जैसा कि देख पा रहे हो, आप बाइक का ऑयल निकालना है, जो कि मैंने निकाल रखा है ऑलरेडी। और ऑयल निकालने के बाद इसका जो 8 mm के बोल्ट हैं उसको रिमूव करना है। और ये जो आप देख पा रहे हो, ये है इसका क्लच केबल, जो कि मैंने ऑलरेडी निकाल दिया है, ताकि वीडियो लंबा ना हो, शॉर्ट में रहे। देखिए, इसके बाद ऑयल गेज को बाहर निकालना है। ऑयल गेज को बाहर निकालने में क्लच टापे को अपनी ओर खींच के बाहर करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैं मेरी तरफ खींच के इसको बाहर कर रहा हूँ। इंजन कंडीशन आप देख पा रहे हो, बिल्कुल न्यू बाइक है ये। फर्स्ट टाइम इसका क्लच टापे को मैंने ओपन किया है। बाइक का इंजन कंपनी फिटेड है। तो पेचकस से भी इसके चारों जो स्क्रू है, स्क्रू को बाहर बाहर निकाल लेना है। ध्यान रखें, जब भी इसके स्क्रू को निकालें, अच्छे पेचकस से ये निकालें। कंपनी फिटेड जो बाइक रहते हैं, उनका स्क्रू बहुत ही अच्छे से टाइट किए रहते हैं, जो कि स्लिप होने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। जितना उसके सावधानी से निकाले, इसकी पैकिंग है जो अच्छे से निकल जाए, कहीं से क्रैक ना हो। जो इस टूल के सहायता से चकनेट को बाहर निकालना है, जिसे आप देख पा रहे हो। अभी क्लच प्लेट के नीचे की प्याली को अलग करेंगे, जो कि क्लच प्लेट को परमानेंट लुब्रिकेट रखने का काम करता है। 8 mm के 2 बोल्ट लगे होते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं प्याली को, इसमें परमानेंट ऑयल भरा रहता है ऊपर तक। जैसे कि ये चैन, इसका जो क्लच प्लेट है, प्रेशर प्लेट है, ये अच्छे से लुब्रिकेट होता रहे।
एक क्लच हाउसिंग 10 mm की बोल्ट है, 3 बोल्ट। जो क्लच प्लेट को टाइट रखते हैं, क्लच प्लेट को पकड़े रखने का अच्छे से। क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट को बिल्कुल से सबको चिपका के रखता है, एक दूसरे से मैच करके रखता है, इनका बैलेंस बनाए रखता है। तीनों स्प्रिंग को बाहर निकालेंगे। इसका जो ये चकनेट दिया गया है, इस चकनेट को लूज करेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैंने क्लच हाउसिंग को बाहर निकाल लिया है। आप क्लच प्लेट की कंडीशन को देख पा रहे हो, जो बिल्कुल जल चुके हैं, और जलने के बाद इसका जो कचरा है वो अच्छे से इसके ऊपर जम चुका है। जैसे कि आप इस क्लच प्लेट को देख पा रहे हो, बिल्कुल प्रेशर प्लेट की तरह हो गई है। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये हीरो का जेन्युइन पार्ट है, ओरिजिनल क्लच प्लेट है ये जो हमारी न्यू क्लच प्लेट है, ये जो आप देख पा रहे हो हमने बाइक से निकाला है, जो कि ओल्ड क्लच प्लेट जो कि जला हुआ है। अब इसमें और इसमें देख पा रहे कितना अंतर है। इसका पूरा जो कंप्लीट जो जितना भी पार्टिकल जो लगाए हुए हैं वो सारे के सारे जल चुके हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं इसको अच्छे से क्लीन कर रहा हूँ। जो भी इसका क्लच प्लेट का जो भी कचरा जमा हुआ है अंदर, वो अच्छे से क्लीन हो जाए। इंजन में कोई भी पार्ट आप असेंबल करें तो उससे पहले इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। और क्लच प्लेट को जब भी ऐड करें
तो क्लच प्लेट को पहले लुब्रिकेट करें। जैसा कि आप देख पा रहे हो स्टेप बाय स्टेप, ये जो क्लच प्लेट है, पहले क्लच प्लेट को डालेंगे। क्लच प्लेट को डालने के बाद उसके बाद प्रेशर प्लेट को लगाएंगे। इसी तरह से उसके बाद एक क्लच प्लेट को और डालेंगे और एक प्रेशर प्लेट को और लगाएंगे। जैसे आप देख पा रहे हो क्लच हाउसिंग बिल्कुल अच्छे से अंदर बैठ चुका है, क्लच प्लेट लग चुकी है। तो जब भी क्लच प्लेट डाले क्लच हाउसिंग को बिल्कुल चेक करें। यहाँ से जो कि आप क्लच प्लेट देख रहे हो, क्लच प्लेट के इधर जो ये जो निशान देख रहे हो आप, 1 2 3 और ये चौथा, जिससे कि इसमें कट पड़ जाते हैं। कट पड़ने की वजह से पिकअप इसका बिल्कुल डाउन हो जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो 2 इसको वार्सल दिए गए हैं, जो कि वार्सल को ऐड करेंगे। और वार्सल को ऐड करने के बाद इसके जो चकनट है, चकनट को लगाएंगे। आप देख पा रहे हो जो कि ये चकनट गोटी है इसकी, जो कि इसका स्पेशल टूल है। भी इसके तीनों स्प्रिंग हैं, इसको अच्छे से लगा लेना है। तो स्प्रिंग लगाने के बाद जैसे जो क्लच बैरिंग इसमें जो 10 नंबर के 3 बोल्ट थे, जब भी 10 mm की बोल्ट को टाइट करें, एक को अच्छे से टाइट नहीं करें, सबको बराबर ही टाइट करें। जैसे एक को आप टाइट कर दोगे तो ये टूट जाएगा, जो कि एल्युमिनियम का है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं आता है।
जैसे कि आप देख पा रहे हो बिल्कुल टाइट हो चुका है। अभी आप देख पा रहे क्लच पहले जो कि इसके नीचे लगाएंगे। 8 नंबर के 2 बोल्ट हैं। ये चारों स्क्रू अच्छे से टाइट कर दिए मैंने। चारों स्क्रू को टाइट करने के बाद क्लच टापे को अच्छे से क्लीन कर लेना है। वो चालू करा चालू कर। जैसे आप देख पा रहे बिल्कुल क्लच टापे को अच्छे से क्लीन कर दिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने इसके ऊपर चारों ओर ब्लैक बॉन्ड जो आती है उसको अच्छे से लगा लिया है ताकि ऑयल कहीं से लीकेज ना हो। हाँ तो क्लच को आपको पहले बताया मैंने कि क्लच लेकर ट्राई करना है।
बोल्ट डालेंगे। जब भी बोल्ट को टाइट करना है, आमने सामने के बोल्ट को टाइट करना है। अभी चैम्बर में ऑयल नट को लगाएंगे। जब भी चमड़ी के ऑयल नट को टाइट करें, नॉर्मली टाइट करें, ज़्यादा टाइट ना करें। ज़्यादा जोर लगाने से इसकी चूड़ी स्लिप हो सकती हैं और इसके बाद ये ऑयल लीकेज करने पर लग जाएगा। तो थोड़ा लूज ही छोड़ सकते हो, ऑयल लीकेज करने के बाद वापस टाइट कर सकते हो। शाफ्ट के अंदर किक को लगाएंगे। किक को लगाने के बाद ये 10 mm का बोल्ट दिया गया है, बोल्ट को लगाना है। तो ऑयल से आप देख पा रहे हो, ऑयल मैंने डाल दिया इसमें। ऑयल गेज को अच्छे से टाइट कर देना है ज़रूरत के मुताबिक। चलो करते हैं बाइक को स्टार्ट। तो चलो फिर करते हैं टेस्टिंग, बाइक को करते हैं स्टार्ट।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।